सभी को खोल करके देखने वाले हैं कि 500 कैडबरी लिकेबल्स के अंदर क्या आता है। सबसे पहले एक लिकेबल उठाते हैं और इसको आपको खोल के दिखाते हैं। अगर इसको खोलते हैं तो यहाँ पर ओपन लिखा हुआ है और यहाँ से अगर मैं ऐसे करता हूँ तो गाइस ये खुल जाता है। इसके अंदर ये वाला जो हिस्सा है इसमें आती है गाइस खाने पीने की चीजें, नहीं चॉकलेट्स वगैरह देखो, और इसके अंदर आता है वो चीज जिसके लिए हम इनको खोल रहे हैं जो कि है गाइस। इसके अंदर कुछ खाने पीने की चीज आती है और बाकी आते हैं टॉयज, वो भी बहुत ही क्रिएटिव वाले। यानी जो 500 कैडबरी लिकेबल्स है वो गाइस सारे के सारे जो लिकेबल्स है वो हमने बाहर निकाले और ये है यहाँ पर हमने इनको जमा दिया और भाई देखो कितने सारे हैं, वो सारे हैं भाई, देखने में समझ में आ रहा है। इस पन्नी के अंदर कुछ आएंगी और गाइस पन्नी के अंदर देखते क्या है गाइस, इसके अंदर है जी ये बात, इसके अंदर छोटे-छोटे अरे गाइस ये देखो इसके ऊपर कुछ कार्टून बने हुए हैं देखो, और यहाँ पर एक फिफ्टी है जिसमें नंबर लिखे हुए हैं 0 से लेकर 9 तक, अलग-अलग ऑर्डर में नहीं है 1 2 3 0 5 4 5 6 0 करके, और एक close till I get up. टॉयज को निकाल लिया है और यहाँ पर है गाइस सारे के सारे टॉयज।